जो भी चेले है गोड से के यहाँ अब वो हिंदोस्तान जोडेंगे अब वो हिंदोस्तान जोडेंगे अरे नहीं चाहिए मुझे आपके अच्छे दिन लोटा दीजिये मुझे पुराने दिन वो पुराने दिन कि जब देश में सभी धर्मों के लोग ऐसे मिल जुल कर रहते थे कि किसी देश में इतनी हिम्मत नहीं थी जो हिंदोस्तान को आख उठा कर देख सके मुधी जी अमिर्शा जी आपके नियत में खोट है जब C.A.A. के बगएर भी नाग रिकता देने का कानून था तो क्या जरूरत थी इस काले कानून को लाने की अरे आपसे तेन साल पहले की राफाइल की फाइल नहीं मिल रही है और आप हमसे पचास साल पुराने काख़ात माग रहे हो बन कीजे ये लड़ाई बन कीजे ये नफरत की दुकान देश बरबाद हो रहा है अरे जिन से खुद अपनी बीवी नहीं संभली वो हिंदोस्तान भला क्या खाक सभालेंगे हिटे लड़का है शासन काले यहाँ यहाँ जूठ की गंगा बहती है हिटे लड़का है शासन काले यहाँ यहाँ जूठ की गंगा बहती है सच जो भी यहाँ पर बोलेगा उसे जिल में डाला जाएगा खुद अपनी बीवी नहीं संभली खुद अपनी बीवी नहीं संभली जिस शखस से सोचो ऐस फियार उसे शखस से हिंदुस तान भला क्या खाक सभाला जाएगा उसे शखस से हिंदुस तान भला क्या खाक सभाला जाएगा जब जरूरत थी वतन को तो लहू हमने दिया जब जरूरत थी वतन को तो लहू हमने दिया जब बहार आए तो कहते हो तेरा काम नहीं इसी गली की खाक हैं यहीं खाक अपनी मिलाएंगे अरे न भुलाए आपके आए हैं न निकाले आपके जाएंगे सर पे ये जूट की दस्तार रहेगी कब तक सर पे ये जूट की दस्तार रहेगी कब तक ये बता रेथ की दिवार रहेगी कब तक सर पे ये जूट की दस्तार रहेगी कब तक ये बता रेथ की दिवार रहेगी कब तक अरे हमने फिराओन को शदात को मिटते देखा हमने फिरौन को शदात को मिटते देखा देखते हैं तेरी सरकार रहेगी कब तक जब तक हम जिन्दा है इस सम्विधान की हिफासत करेंगे इन्शालला चाहे आप मुझे कतल कर दो लेकिन हम अपने सामने इस सम्विधान का कतल होता हुआ नहीं देख सकते हमारे बुजर्गों ने इस देश की आजादी के लिए अपना खून पसीना बहाया है और शहीद होकर इसी मुल्क की मिट्टी में दफन है हमसे नागरिक्ता का सबूत मागने बालो हमने गोटसे की तरह अग्रेजों की दलाली नहीं की बलकि हमारे अजदाद ने सदा अग्रेजों की आँखों में आखें डाल कर बात किया ये देश कांधी का देश है ये देश भगत सिंग का देश है ये देश मौलाना अबुल कलामाजाद का देश है ये देश अश्वाक उल्लाखान का देश है सावर कर और गोड से जैसे अग्रेसों की दलाली करने वालों का ये देश नहीं है कि रोज नए तुफान उठाए जाते हैं रोज नए तुफान उठाए जाते हैं अब सारे एकसान भुलाए जाते हैं इस गुलशन को हमने लहू से सीचा है हम पर ही इल्जाम लगाए जाते हैं हम पर ही इल्जाम लगाए जाते हैं हम पर ही इल्जाम लगाए जाते हैं कि जिसमें हिटले सी हो तान शाही भरी हम को उसकी करादत नहीं चाहिए जिसमें हिटले सी हो तान शाही भरी हम को उसकी करादत नहीं चाहिए जूट बुनिया दे हो जिसके सरकार की हम को उसकी अदालत नहीं चाहिए ये जमी कहे रही आसमा कहे रहा रोके अब अपने हिंदो स्ता कहे रहा हिंदो मुसलिम में जो मुलक को बाट दे हिंदो मुसलिम में जो मुलक को बाट दे हम को ऐसी हुकूमत नहीं चाहिए हिंदो मुसलिम में जो मुलक को बाट दे हम को ऐसी हुकूमत नहीं चाहिए असलाम अलेकुम दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का आप लोगों ने अपना कीमती वक दिया बीमारते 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 पर इतने तो बीमार लही थे बीमारते पर इतने तो बीमार नहीं थे हम इश्च के हामी थे हम इश्च के हामी थे हवसकार नहीं थे हम इश्च के हामी थे हवसकार नहीं थे हम इश्च के हामी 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 थे साहिल पे साहिल पे पहुच कर मुझे मालूम हुआ है मालूम हुआ है अब आजादी से अब तक के जो हमारे हालात है यह मेरी घजल में आपको नजर आएंगे साहिल पे पहुच कर मुझे मालूम हुआ है साहिल पे पहुच कर मुझे मालूम हुआ है दुश्मन मेरे इस पार थे उस पार नहीं थे दुश्मन मेरे इस पार थे उस पार नहीं थे पहले भी मैं इस राहा से गुजरा हूँ कई बार गुजरा हूँ कई बार पहले भी पहले भी मैश राह से गुजरा हूँ कई बार ये रा से इतने कभी दुश्वार नहीं थे ये रा से इतने कभी दुश्वार नहीं थे जिन्दाबाद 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 ज जो लोग भी यहां बैठे हैं, मैं उन्ही के हवाले से यह शेर पढ़ना चाह रहा था, जो वजीरे टेक्स्टाइल है, असलम शेक सहब, मैं उनकी तरफ से अपनी तरफ से यह तुफ़ा, आप सब को पहुचाना चाहता हूं, सुने दोस्तों, हम इश्की के हामी थे, हम अस्कार नहीं थे, को ना आया, को ना आया है बाजार में बिकने के लिए आज, बिकने के लिए आज, बिकने के लिए आज, यकीन जाने, आसमान के नी से खड़ा हूं, सिर्फ ये शेर सुनाना था इस गजल का मुझे आपको, अगर आपने बैमानी कर दी, आप खामोश हो गए, तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन मुझे यकीन है, कि आप मेरे इस शेर पर खामोश नहीं रह सकते, पेश करता हूं, हम इश्की के हामी थे, हम असकार नहीं थे, हम असकार नहीं थे, हम असकार नहीं थे, कौना, कौना बाजार में बिकने के लिए आज, कौना बाजार में बिकने के लिए आज, पहले तो कभी इतने खरीदार नहीं थे, पहले तो, सब्सक्राइब हुए कि अजयते न डिशि के लिए सहाब तो में लिए सहाओं त करता हूं जबस्ताओं सने जबहां कर सामा के आप ल день वे जो परन्य शाबार साथ के लिए शीय brings यह चाहता हूँ कि मेरे मालूनी के आवाम के लिए आप शेयर पढ़ेंगे दोस्ता तालिया से तक्वाल कीजिए देखे पुराना बेठावा है यहां पर पता नहीं कदीम जमाने का है नहीं की फरमाईश कर रहा है लेकिन आज भी उसे देखो तो मुखबत याद आती है क्या बात है जिस से इश्क हुआ था वो याद आता है इसने तो किये ही नहीं होगा ना अभी गया होता तो नया पुराना करते ही नहीं मतला परता हो दोस्तों मुलादा फरमाएं अलताब भाई आपको देखके मालोनी के ओवाम को शेयर रियाद आते है मालोनी बालो आप क्या है मुझे मालू है किस मिजाज के हैं ये भी मालू है चार मिसरे पढ़ूँगा जाबिर भाई योसुब भाई देखेगा आप सब ये यहीं लोग है जो मैं ये बेबस और लाचार लोग नहीं हैं ये क्या कर सकते हैं ये जो मैं पढ़ने जा रहा हूँ उसका चोथ है मिसरे में आपको मालूम हो जाएगा तू वफा है तो आम कर दूँगा क्या बात है और बुज़र्ग भी शरीक होंगे इसमें क्योंके बुज़र्गों से ही सीखा इनोंने जो मैं कहने जा रहा हूँ तू वफा है तो आम कर दूँगा क्या बात है सारी दुनिया में आम कर दूँगा क्या बात है आईए भाई साथ आईए आईए अलताब भाई वो हमारे एक चाचा बेटे बहुत ज़र में वा कर रहे है अरे अभी कई चाचा वा कर दूँगा सारी दुनिया में आम कर दूँगा तू वफा है तो आम कर दूँगा सारी दुनिया में नाम कर दूँगा सारी दुनिया में नाम कर दूँगा तू अगर बेवाफाई कर बैठी तेरा जीना हराम कर दूँगा जिन्दा भाई जिन्दा भाई बहुत शुपरिया तू अगर बेवाफाई कर बैठी तेरा जीना हराम कर दूँगा तो अगर बेमफाई कर बैठी तेरा जीना हराम कर दूँगा जोस्तों यह जो मैंने चार मिस्री कहें हैं यह सिर्फ कुछ लोग सो रहे थे उन्हें जगाने के लिए मैंने यह किया है एक गजल मुझे पढ़नी है जर जी लगा लो आप तो मैं मैं खी जरा सा हुसला पा सकों और सलीके से वह गजल सुना सकूं मैंने अभी दिल्ली में वह गजल सुनाई भाई मवजूद है मेरे यह भी महाँ मुछी थिती शारे में शकील बरेल्वी सहब जूम उठे थे लोग लेकिन मुझे मुझे ऐसा बताएं आप सुनके बताएं ताके मैं वो अंदर से पढ़ सकूँ उस गजल को मुझे इजाज़त दें आप सब की मैं वो गजल पर हूँ सुने उसकी यहां को मैं उतर जाने को बस जरा सा बस यही ही माहुल बनाए रहे हैं उसकी यहां को मैं उतर जाने को जी चाहता है यां सी यहां को उसके आखों में उसके आखों में उसके आखों में उतर जाने को जी चागता है जिन्दगी देख के मर जाने को जी चागता है जी चागता है वो नरस्ता है ना मन्जिर का निशाद वो ना रस्ता है ना मन्जिर है ना मन्जिर का निशाद वो नरस्ता है वो नरस्ता है ना मन्जिर है ना मन्जिर का निशाद पिर भी क्यों मेरा उदर जाने को जी चागता है पिर भी क्यों मेरा उदर जाने को जी चाहता है जी चाहता है उसकी आँखों में उतर जाने को जी चाहता है जाविद भाई ये शेर परता हो बतोर खास में आज़ा फरमाएं उसका खुश्बू सा बदन देखे के अकसर मेरा उसका खुश्बू सा बदन देखे के अकसर मेरा फून की तरह बखर जाने को जी चाहता है फून की तरह बखर जाने को जी चाहता है जिन्दगी देखे के मर जाने को जी चाहता है बस महते हो चुका चेहरे का उलट फेर के अबे बस महते हो चुका चेहरे का उलट फेर के अबे आइनों से बिम कर जाने को जी चाहता है आइनों से बिम कर जाने को जी चाहता है जी चाहता है